हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू शिल्पी की रसोई। आज मैं एक बहुत ही सिंपल सी डिश बनाऊंगी, कश्मीरी दम आलू। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है 500 ग्राम छोटे साइज के आलू, जिसे मैंने अच्छे से छील के धो लिया है। 1 कप दही, नमक, 1 टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, 1 टेबलस्पून सौंफ पाउडर, आधा चम्मच शाही जीरा, 1 बड़ी इलायची, 1 से 2 टुकड़ा दालचीनी का, आधा चम्मच सौंठ यानी अदरक का पाउडर और थोड़ी सी हल्दी पाउडर। अब सबसे पहले हम आलू में फोक से इस तरीके से प्रिक करेंगे। इससे आलू को जब हम डीप फ्राई करते हैं तो ये अच्छे से अंदर तक पक जाएगा। आलू को प्रिक करना बहुत ही ज़रूरी है, इसी से आलू के अंदर सारे फ्लेवर्स अच्छे से आ जाते हैं। मैंने सारे आलू को इसी तरीके से प्रिक कर लिया है। अब यहाँ मैंने एक पैन लिया है और इसमें हम सरसों का तेल डालकर इसे अच्छे से गरम कर लेंगे। तेल को अच्छे से गरम होने देंगे और फिर इसमें हम आलू को 7 से 8 मिनट तक फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम हम इस टाइम पे मीडियम रखेंगे। आलू को हम अभी पूरा नहीं पकाएंगे, इसे बाद में हमें एक बार और फ्राई करना है। अभी हम इसे हाफ डन करेंगे। आलू हमारा फ्राई हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे और थोड़ा ठंडा होने के लिए रखेंगे। तब तक हम इसकी ग्रेवी की तैयारी करते हैं। यहाँ हम 1 कप दही लेंगे और इसमें सौंफ पाउडर, अदरक का पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से मिलाकर इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट तैयार हो गया है। अब हम एक कढ़ाई में थोड़ा सरसों का तेल डालकर इसे गरम होने देंगे। तेल के गरम होने पर हम इसमें दालचीनी, बड़ी इलायची, शाही जीरा, थोड़ी सी हींग डालकर इसे पकाएंगे। अब इसमें हम थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इस टाइम पे हम गैस की फ्लेम लो रखेंगे और अब इसमें हम दही का पेस्ट डालेंगे, जिसे हमने तैयार करके रखा है। इसे हम चलाते रहेंगे, नहीं तो दही फट सकता है। और गैस की फ्लेम हम इस टाइम पे लो रखेंगे। अब इसमें हम हल्दी पाउडर डालकर इसे पकाते रहेंगे। दूसरी तरफ मैंने तेल को गरम कर लिया है और अब इसमें हम आलू को फिर से एक बार गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। आलू गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम ग्रेवी में डाल देंगे और इसे ढककर लो फ्लेम पर 5 से 7 मिनट तक पकने देंगे, जब तक आलू पूरी ग्रेवी को एब्जॉर्ब ना कर ले। ये देखिए, आलू अच्छे से पक चुका है और ग्रेवी भी थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। बहुत ही आसानी से ये दम आलू बन जाती है। इसे आप पूरी या पराठे के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट कश्मीरी दम आलू की रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड प्लीज़ घर पर रहें, सुरक्षित रहें, स्टे होम एंड सेव लाइव्स।